मॉर्निंग बच्चों, कैसे हो? आज हम जाने वाले हैं जू। तो चलो चलते हैं। बहुत मजा आ रहा है बच्चों, गाड़ी में जा रहे हैं हम स्कूल। बच्चों इधर बैटमैन क्या कर रहा है? बच्चों बैटमैन सिक्योरिटी कर रहा है। चलो हम अंदर चलते हैं। इधर पंछी क्या बातें कर रहे हैं गाइस? ये दोनों बहुत अच्छे से बातें कर रहे हैं। चलो हम आगे देखते हैं आगे क्या हो रहा है गाइस। इधर दो शेर गाइस पिंजरा में बंद है गाइस। ये कितने दिनों से इधर बंद है गाइस। इधर देखो गाइस, ये क्या है गाइस? ये बेबी बेबी को लेकर ये किधर जा रही है गाइस? बहुत क्यूट बेबी है गाइस। वाह, बहुत क्यूट बेबी है। इधर डोरेमोन फैन के साथ क्या कर रहा है गाइस? इधर ये ढोल बजा रहा है गाइस। इधर ये फैन पिंजरा में बंद है गाइस। चलो हम आगे देखते हैं। और गाइस इधर ये रेड इधर क्या कर रहे हैं गाइस? ये आपस में लड़ाई कर रहे हैं गाइस। चलो हम इनमें से एक को इधर से कहीं और छोड़ देते हैं। चलो गाइस हम इसे कहीं और छोड़ देते हैं, इधर रख देते हैं। हाँ, इधर एक और डोरेमोन है गाइस। ये बहुत अच्छी तरह से बजा रहा है गाइस। ये क्या है गाइस? ये बटरफ्लाई है गाइस। इतना मॉन्स्टर बटरफ्लाई है गाइस। गाइस ये बहुत खूबसूरत है गाइस। चलो हम आगे देखते हैं। इधर क्या गाइस? इधर एक फैन और एक पक्षी क्या कर रहे हैं गाइस? ये आपस में बातें कर रहे हैं। इधर देखो गाइस, इतना खूबसूरत बेबी गाइस। ये अपने छोटा स्कूटर से घूम रहा है गाइस। बहुत खूबसूरत है गाइस, कितना क्यूट है गाइस। गाइस इधर एलिफेंट और रायन क्या कर रहे हैं गाइस? ये पिंजरे में बंद है गाइस। ये ट्रक के अंदर बंद है गाइस। ये रो रहे हैं गाइस। चलो हम आगे चलते हैं। गाइस इधर इतना ट्रैफिक क्यों है? चलो आगे जाकर देखते हैं गाइस। इधर गेट है गाइस, सामने ट्रेन चल रही है गाइस। देखो गाइस कितनी स्पीड से ट्रेन चल रही है। ये मेट्रो ट्रेन है गाइस। ट्रेन अटक गया गाइस। गाइस ट्रेन पटरी से उतर गया। चलो आगे जाकर देखते हैं। इधर इधर गार्ड है गाइस। सामने देखो गाइस कितनी यार ट्रेन अटका है गाइस। चलो हम आगे निकल जाते हैं, इसे रहने दे। इधर ट्रेन अटक गया। चलो हम आगे जाते हैं। गाइस इधर क्या है गाइस? ट्रेन के इंजन इधर क्या कर रहा है गाइस? इसके ऊपर स्पाइडरमैन है गाइस। यह शायद नष्ट पड़ा हुआ है। चलो गाइस हम आगे चलते हैं। इधर क्या गाइस? इधर बैटमैन है। वो गाइस सामने पुलिस स्टेशन है। चलो ये क्या गाइस? बहुत अच्छा कार है गाइस, पुलिस कार है ये गाइस। इसके सामने पुलिस भी है गाइस। ये क्या गाइस? ये मिलिट्री वैन गाइस। इसके अंदर मिलिट्री हो सकती है। चलो हम निकलते हैं। और ये क्या गाइस? ये पुलिस बाइक इधर पड़ी हुई है गाइस। इसमें पुलिस भी है। और उधर क्या गाइस? इधर पुलिस हेलीकॉप्टर खड़ी हुई है गाइस। देखो गाइस इसमें इधर क्या है गाइस? मिसाइल है गाइस। देखो बच्चे, देखो इधर क्या है? या इधर जेसीपी और डंपर इधर क्या कर रहे हैं? ये माटी लोड कर रहा है जेसीपी गाइस। वाह बच्चों देखो, इधर जेसीबी मिट्टी लोड कर रही है डंपर में गाइस। देखो वाह कितना खूबसूरत लग रहा है। आगे देखते हैं, आगे एक और है गाइस। देखो बच्चों, वाह कितना खूबसूरत है बच्चों। देखो इधर भी जेसीबी मिट्टी लोड कर रहा है और दूसरा भी डंपर खड़ा हुआ है इधर। चलो हम आगे चलते हैं। बच्चों इधर हम एयरपोर्ट में आ चुके हैं बच्चों। कितना क्यूट हेलीकॉप्टर है बच्चों। देखो इधर बहुत मॉन्स्टर हेलीकॉप्टर है बच्चों। देखो कितना अच्छा हेलीकॉप्टर है बच्चों। इधर एक और भी है। कितने हेलीकॉप्टर है बच्चों देखो। और एक प्लेन भी है बच्चों। देखो ये देखो कितना खूबसूरत व्हाइट प्लेन है बच्चों। देखो कितना खूबसूरत लग रहा है। इधर प्लेन फ्लाई करने के लिए रेडी है। देखता हूँ कैसे उड़ता है, फ्लाई करता है। देखता हूँ, रुको। वो बच्चों देख